अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आपने बहुत सारी महंगी और लग्जरी कार्स देखी होंगी और इनमें सफ़र भी किया होगा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में मौजूद ऐसे लग्जरी ट्रक्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिनमें आप कार से भी ज़्यादा आरामदेह सफ़र कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 8 डैफ CF। दोस्तों ट्रक ड्राइवर्स का काम काफ़ी मुश्किल होता है, इन्हें लंबा सफ़र करना पड़ता है, इसीलिए कंपनीज ट्रक्स को मैक्सिमम कंफर्टेबल बनाने की कोशिश में लगी रहती हैं। डैफ ट्रक में ड्राइवर्स के लिए कंफर्टेबल कैबिन बनाया गया है। इसका अंदरूनी हिस्सा खूबसूरत और जदीद तरीन कार्स की तरह बनाया गया है। इसका AC और हीटर टच स्क्रीन से कंट्रोल किया जाता है। कैबिन को अंदर से शानदार और लग्जरी लुक दी गई है और काफ़ी हिस्सा लेदर से बना हुआ है। इसे बनाने वाली कंपनी का कहना है कि इसमें नॉर्मल ट्रक्स की निस्बत ज़्यादा स्पेस मौजूद है, ड्राइविंग के लिए भी और रेस्ट के लिए भी। इस ट्रक का इंटीरियर आपको एक लग्जरी कार का मज़ा ज़रूर देगा। नंबर 7 मर्सिडीज बेंज एक्ट्रॉस। ये एक जर्मन ट्रक है और एक लंबे अरसे से ये मार्केट में सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल ट्रक माना जाता है। इसके कैबिन और आउटर कैबिन को ऐसा डिज़ाइन किया गया है जिसमें ड्राइवर्स को ज़्यादा से ज़्यादा आसानी मिले। ये ट्रक बटन से स्टार्ट होता है और इसके अंदर बहुत सारे खाने बनाए गए हैं ताकि ड्राइवर अपनी ज़रूरत की अशिया आसानी से ले जा सके। इसके अंदर फ्रिज भी मौजूद है और इसमें 2 लोगों के लिए सोने की जगह बनाई गई है। इसका इंटीरियर कई खूबसूरत कारों से भी अच्छा है। इसके अंदर मौजूद बेड्स को कंफर्टेबल बनाने के लिए अपनी मर्जी से एडजस्ट भी किया जा सकता है। इन बेड्स में मौजूद गद्दे बहुत ही कंफर्टेबल हैं। इसके अलावा इसके अंदर शेविंग के लिए मिरर और इसका सामान रखने के लिए स्टैंड भी मौजूद है। ये ट्रक न सिर्फ अंदर से खूबसूरत है बल्कि बाहर से भी इसका डिज़ाइन निहायत लाजवाब है। नंबर 6 वोल्वो VNL 2018। दोस्तों इस ट्रक का शुमार जदीद तरीन ट्रक्स में होता है। इसका कैबिन इतना बड़ा है कि ये एक पूरे कमरे जैसा लगता है। इसमें अलहदा से रेस्ट रूम मौजूद है जो कि बहुत ही कंफर्टेबल है। इसके अलावा इसकी पैसेंजर सीट को भी बेड की तरह बनाया जा सकता है। इसके अंदर बहुत सी एप्लीकेशंस मौजूद हैं जिनको आप स्क्रीन से एक्सेस कर सकते हैं। इसमें कपड़े और सामान रखने के लिए खाने मौजूद हैं। इसके अलावा इसमें फ्रिज और माइक्रोवेव ओवन भी लगाया गया है। इस ट्रक में हर सहूलत मौजूद है। आप इसके अंदर आराम से घर की तरह रह सकते हैं। इस ट्रक के कैबिन को बिल्कुल लिविंग रूम की तरह बनाया गया है। ये ट्रक वाकई में कमाल का है। नंबर 5 पीटरबिल्ट 57। दोस्तों ज़्यादातर ट्रक ड्राइवर्स को 10 दिन या फिर इससे भी ज़्यादा तक लगातार सफ़र करना पड़ता है। इस शानदार ट्रक को ऐसा बनाया गया है कि ये आपको घर जैसा महसूस होगा। इसका कैबिन इतना कंफर्टेबल है कि ड्राइवर इसमें आसानी से रह सकता है। इसका कैबिन अंदर से बहुत ही बड़ा है और इसमें हर सहूलत मौजूद है। इसमें सामान रखने के लिए ज़्यादा स्पेस के साथ साथ लिविंग एरिया भी बहुत ज़्यादा है। इसके रेस्ट रूम में अलहदा से AC, हीटर और रेडियो भी लगाया गया है। इसके अंदर इतनी स्पेस है कि इसमें 32 इंच की LCD लगाई जा सकती है। इसके अलावा इसमें फ्रिज भी मौजूद है। ये ट्रक सच में ही कमाल है। नंबर 4 फ्राइटलाइनर क्लासिक। दोस्तों 2015 में ये ट्रक दुनिया का वाहिद ट्रक था जो कि सेल्फ ड्राइव था और इसे आम रोड पर चलाने के लिए इजाज़त दी गई थी। इसका कैबिन इतना लग्जरी है कि आपको इतना कंफर्ट किसी महंगी गाड़ी में भी नहीं मिलेगा और इसका इंटीरियर हद से ज़्यादा खूबसूरत है। इस ट्रक को ड्राइवर सेल्फ ड्राइव पर रखकर आराम से रेस्ट भी कर सकता है। इसका पूरा कैबिन ही हाई क्वालिटी लेदर से बनाया गया है और इसका इंटीरियर पॉलिश की गई खूबसूरत लकड़ी से बना हुआ है। ये लग्जरी होने के साथ साथ निहायत खूबसूरत भी है। नंबर 3 रेनॉल्ट T40 कंफर्ट। ये ट्रक ड्राइवर्स का सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला ट्रक है और ड्राइवर्स इस शानदार ट्रक में बिल्कुल घर जैसा महसूस करते हैं। इसमें चीज़ें रखने के लिए बहुत से कैबिन बनाए गए हैं। इसकी लुक ड्राइवर्स को बहुत पसंद आती है। इसमें एक फ्रिज भी लगा हुआ है। इसके अलावा इसमें एक फोल्ड होने वाला टेबल भी है जिससे आप डिनर का मज़ा ले सकते हैं। इसमें चार्जिंग के लिए USB पोर्ट्स भी लगाई गई हैं। इसके अलावा सोने के लिए लग्जरी बेड्स भी मौजूद हैं। इस ट्रक को लेकर आप दुनिया के किसी भी कोने में जा सकते हैं।
नंबर 2, फ्राइटलाइनर कस्काडिया 2018। दोस्तों, इस शानदार ट्रक को बनाने वालों का कहना है कि इसको बनाने में 5 साल का वक्त लगा और इसमें $300 मिलियन से भी ज़्यादा का खर्चा हुआ। ये ट्रक बहुत ज़्यादा लग्जरी और जदीद है। इसका इंटीरियर बिल्कुल जदीद टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। इसमें सब फंक्शंस को कंट्रोल करने के लिए बटन्स मौजूद हैं। इसमें मौजूद बेड को 15 सेकंड्स के अंदर फोल्ड करके चेयर्स और टेबल में बदला जा सकता है। इसमें फोल्ड होने वाली LCD, फ्रिज और माइक्रोवेव ओवन भी मौजूद है। इसके अंदर LED लैंप लगे हुए हैं जो कि ब्राइट रोशनी प्रोवाइड करते हैं। ये ट्रक बहुत ही शानदार है। नंबर 1, वोल्वो FH16। ये ट्रक आपको हर तरह की इलेक्ट्रॉनिक सहूलियात देगा। आप इसमें लाइट्स, चार्जिंग और हर चीज को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा इसका बेड सीट्स में भी बदल सकता है। इसकी ड्राइवर सीट 360 डिग्री तक बेंड हो सकती है और आप इसके अंदर सो भी सकते हैं। रेस्ट रूम में आपको हर सहूलत मिलेगी जिससे आप बेडरूम का मजा ले सकते हैं। इसकी ड्राइवर सीट और पैसेंजर सीट के नीचे आराम से सामान रखा जा सकता है। इसके अंदर एक टीवी भी लगा हुआ है जिसे आप लेटकर आराम से देख सकते हैं। ये ट्रक वाकई में कमाल का है। तो दोस्तों, ये थे दुनिया में मौजूद चंद लग्जरी ट्रक्स। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा और मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।